राजकोट में चला अब तक का सबसे बड़ा बुलडोजर एक्शन। गुजरात के राजकोट के जंगलेश्वर इलाके में करीब 1500 अवैध घरों और दुकानों पर ताबड़तोड़ कार्रवाई शुरू कर दी गई है। सुबह होते ही राजकोट म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की टीम भारी पुलिस बल के साथ मौके पर पहुंची और एक एक कर निर्माण गिराए जाने लगे। प्रशासन का कहना है कि अतिक्रमण अजय रिवर के किनारे थे, जिससे बाढ़ और ट्रैफिक की समस्या बढ़ रही थी। अब नदी की चौड़ाई बढ़ाई जाएगी और 1500 मीटर चौड़ी सड़क बनाई जाएगी। इलाके में 4 से ज्यादा लोगों के जुटने पर रोक लगा दी गई है। लेकिन बड़ा सवाल, क्या ये विकास की जरूरत है या सैकड़ों परिवारों पर संकट? आपकी क्या राय है? कमेंट में जरूर बताइए।